Class students, first of all the students take pledge with me. I, Mandeep Kaur, commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover, especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. Dear student, open your English grammar book. Book name is New Grammar with a Smile. Move to vocabulary chapter 4, animal sound, or you can say sound of animal on page number 66. यहाँ पे हमने क्या लिखना है? एनिमल्स हैं जो वो साउंड निकालते हैं, वो आवाज़ निकालते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? एनिमल्स एंड बर्ड्स मेक साउंड. एनिमल्स और पक्षी और जो पशु जानवर होते हैं वो क्या साउंड निकालते हैं, कोई भी उनको हम उनकी अलग अलग साउंड होती है. द साउंड ईच एनिमल मेक इज़ नोन एट इट्स कॉल. मीन्स हम उनका साउंड लिखना है कि कौन सा साउंड हम निकालते हैं. नीचे टेबल दिया गया है, इसको हमने लर्न करना है. फर्स्ट क्या है? वर्ड्स. पक्षी, उनका साउंड क्या होता है? चर्प. CHIRP, चर्प. कैमल्स, वो कौन सा साउंड निकालते हैं? ग्रंट. GRUNT, ग्रंट. काउज, उनका साउंड क्या होता है? मूं. MOO. डॉग्स, डॉग्स का साउंड क्या होता है? बार्क. BARK, बार्क. फ्रॉग्स का क्रॉक. CROAK. फ्रॉग्स का साउंड क्या होता है? क्रॉक. नेक्स्ट है जिराफ. जिराफ का साउंड क्या होता है? ब्लीट. BLEAT, ब्लीट. हैंस का कैकल. CACKLE, कैकल. हॉर्सेस, हॉर्सेस का साउंड क्या होता है? नी. NEIGH. लाइन्स का रोर. ROAR. मंकीज गिब्बर. गिबर. GIBBER, गिबर. आउल्स, आउल्स का साउंड क्या होता है? हूट. HOOT. रैबिट्स स्क्वेक. SQUEAK, स्क्वेक. स्नेक, स्नेक का साउंड क्या होता है? हिस. HISS, हिस. टाइगर्स का ग्रॉल. GROWL, ग्रॉल. बीज, बीज का साउंड क्या होता है? बज. BUZZ. कैट्स का म्याऊ. MEW. डक्स क्विक. QUACK, क्वैक. पैरेट्स का टॉक. पीकॉक्स स्क्रीम. SCREAM, स्क्रीम. रैट्स का स्क्विक. रैबिट्स का भी सेम होता है, रैट्स का भी स्क्विक. पिजन्स, COOO. वॉब्स, HOWL, हॉल.
शीप, शीप का क्या होता है? ब्लीट, BLEAT, ब्लीट। जिराफ्स का भी सेम ही होता है। एलिफेंट्स, ट्रम्प्ड, TRUMPET, ट्रम्प्ड। ग्रास होपर, जैसे वर्ड्स चॉपिंग करते हैं ऐसे ही ग्रास होपर भी चॉप करते हैं। CHIRP, चॉप। फ्लाइज, हम, HUM, हम। चिकन्स, कैकल, CACKLE, कैकल्स। इनमें से सारे ही लर्न करने हैं, लेकिन कुछ हमने नोटबुक के ऊपर लिखने हैं। जो नोटबुक के ऊपर लिखने हैं वो मैं आपको कल दोबारा से रिवाइज करवाऊंगी, और ये वाली एक्टिविटी है ये भी हम नेक्स्ट असाइनमेंट में ही कवर करेंगे। तब तक आपने क्या करना है, इनको रिवाइज करना है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। ठीक है बच्चे, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।